إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم هل جزاء الإحسان إلا الإحسان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف ہر طرح کی بڑائی ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کے لیے ہے جس کے اتنے احسانات ہمارے اوپر ہیں کہ اگر ہم اسے گننا چاہیں تو بھی ہم گن نہیں پائیں گے اور احسان کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے یہ کہا ہے کہ جو بھی تم پر کوئی احسان کرے اس احسان کو یاد رکھا کیجیے احسان فراموشی مت کیجیے اور میں نے جو آیت کریمہ تمہارے سامنے پڑھی ہے سورہ الرحمن کی آیت ہے هل جزاء الاحسان الا الاحسان کیا احسان کا بدلہ احسان سے نہیں ہو سکتا نہیں ہو سکتا احسان کا بدلہ مگر احسان سے سبحان اللہ یعنی اگر کوئی آپ کے ساتھ کوئی اچھا سلوک کر رہا ہے آپ کے آڑے وقت میں ہماری اچھی زبان میں آپ کے آڑے وقت میں آپ کی پریشانیوں میں آپ کی مصیبتوں میں اگر کوئی تمہیں ساتھ دے رہا ہے تو پھر قرآن یہ کہتا ہے تم بھی اس کا ساتھ دو اس احسان کو یاد رکھو کم سے کم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں جا رہے ہیں کئی سال پہلے مسجد چار مینار سے عبدالعظیم صاحب نے جمعہ کا خطبے میں یہ حدیث کوٹ کی اور کئی لوگوں کو ماشاءاللہ اس سے فائدہ پہنچا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں جا رہے ہیں آپ کا گلا پھٹ رہا ہے پیاس کی شدت ہے آپ کو پانی کی ضرورت ہے اور آپ کا سفر جو ہے وہ جہاد کا سفر ہے آپ جہاد پر نکلے ہوئے ہیں کہیں پانی نظر نہیں آ رہا دور دور تک کہیں پانی نظر نہیں آ رہا ہے ایک عورت مشکیزے میں پانی لے کر جا رہی ہے مشکیزہ سمجھتے ہیں چمڑے کا بنا ہوا مشکیزہ ہوتا ہے اس میں پانی لے کر جا رہی ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے کہتے ہیں اس عورت سے پانی مانگو مجھے پانی کی ضرورت ہے سبحان اللہ
उस औरत ने जैसे ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पानी की जरूरत थी मालूम हुआ, उसने अपना मिशकीजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले कर दिया। आप सैराब होकर पानी पिए, आपकी प्यास बुझ गई, आपने उस औरत के बारे में तहकीक की है कौन औरत है, इसका गांव कौन सा है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लड़ते लड़ते जिहाद जब शुरू हुआ उस गांव को पहुंचे जिस गांव की यह औरत थी। सुभान अल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से एक लफ्ज निकला, हमने इस गांव की एक औरत का पानी पिया है इसलिए हम इस गांव से झगड़ा नहीं करेंगे। कैसा लफ्ज है, हमने इस गांव की एक औरत का पानी पिया है और एहसान का बदला यह है कि हम ये सारे गांव पर एक औरत की वजह से हम एहसान करेंगे। अल्लाहू अकबर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों पर अमल सिर्फ पैर चीर के खड़े होने में नहीं, जोर से चीख मार के आमीन कहने में नहीं, रफुल यदैन करने में नहीं, बल्कि ये सारी चीजें भी हदीसों में हैं, ये भी अगर कोई अमल करता है तो वह भी पक्का ले हदीस है। लोगों को पता भी नहीं चलता कि किसी ने हमारे साथ कोई अच्छा, यह भी एक बात है, दगा भी वही देते हैं जिन पे एहसान होता है। उमूमन दुनिया का ये उसूल है, ये उसूल है दुनिया का, आप जिसके साथ एहसान कर रहे हैं वही छुरा पीट में मारेगा, यही उसूल है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु सारे घर का खर्च संभाला करते थे, मिस्ताह बिन असासा रजी अल्लाह अन्हु दोनों साहबी हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु सारे घर का खर्च संभाला करते थे, मिस्ताह बिन असासा रजी अल्लाह अन्हु का ये दोनों खालासाद भाई हैं, खाला के बेटे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु के। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा पर जब इल्जाम लगा, यानी हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु की लखते जिगर बेटी पर जब जिना का इल्जाम लगा, उस इल्जाम को फैलाने में, उसे फैलाने में सबसे आगे आगे यही रहे, सुभान अल्लाह, मिस्ताह बिन असासा रहे, उसको फैलाने में, उसको हवा देने में इतना दर्द हुआ अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु को। अबू बकर सिद्दीक ने कसम खाई अल्लाह की, जिस शख्स के साथ मैंने इतने एहसानात किए हैं, यह शख्स मेरी बेटी पे जिना का इल्जाम लगा रहा है, मैं जिंदगी में कभी इस पर एहसान नहीं करूंगा। अल्लाहु अकबर। आप जाए इंशाल्लाह जुमा के बाद सूरह नूर खोलें, कौन सी सूरत, सूरह नूर खोलें, शुरू के इंशाल्लाह तीसरे सफे में यह आयत आपको मिल जाएगी, इंशाल्लाह तीसरे सफे में सूरह नूर में आपको यह आयत मिल जाएगी। अल्लाह ने अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु के लिए और उन जैसों के लिए क़यामत तक के लिए अल्लाह ने यह आयत उतारी। वला यअतली उलुल फ़ज़्ल मिनकुम वस्सअ, वला यअतली उलुल फ़ज़्ल मिनकुम वस्सअ, फजीलत वालों के लिए ठीक नहीं है, फजीलत वाले जो बड़े लोग होते हैं, आला ज़र्फ़ होते हैं, उनके लिए दुरुस्त नहीं है कि वह ऐसी कसम खा लें। आप अपनी कसम तोड़िए, जिसने आपके साथ एहसान फरामोशी की है आप दोबारा उसके साथ एहसान कीजिए, यही अल्लाह का हुक्म है। सुभान अल्लाह। दोबारा अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु ने एहसान किया उनके साथ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो एहसानात हमारे ऊपर हैं, पूरा जुमा का पूरा खुतबा इस एक मौजू पर दिया जा सकता है, आप भी ये जानते हैं। आपकी दुआओं में सबसे ज्यादा उम्मत का जिक्र होता था, आप ये जानते हैं, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। आप ज़ारो कतार कभी रोए हैं, आपने हजरत फातिमा का नाम नहीं लिया है रजी अल्लाह अन्हा, आपसे जिब्राइल ने जब आकर पूछा अल्लाह के हुक्म से, आप जानते हैं इस हदीस को, तो नबी की जबान से यही लफ्ज निकला था, उम्मा उम्मा, खतीब पूछे तो बोल सकते हैं उम्मा, बोलो ना उम्मती उम्मती, मेरी उम्मत, क़यामत में क्या होगा इसका। आप जब रोए हैं हमारे खातिर, आपने कहा हर नबी को अल्लाह ने एक दुआ दी है, सारे नबियों ने इस जिंदगी में वो दुआ मांग लिया है, मैंने नहीं मांगा, अल्लाहु अकबर, मैंने उसे छुपा के रखा है, नबी का लफ्ज क्या, इख्तबअतु, मैंने उस दुआ को उठा के रखा है, मैंने उसे छुपा के रखा है और वो मैं उम्मत के लिए मांगूंगा क़यामत के दिन। अल्लाहु अकबर जी। जब भी जिक्र आया तुम्हारा और मेरा जिक्र आया, आपके जो एहसानात इस उम्मत पर आए, हां यह और बात है, हमारे नौजवान के पास दुनिया में हर इंसान की बायोग्राफी का इल्म है,
हर नाचने वाला, गाने वाला, शराबी, कबाबी, हीरो, खान, पठान, क्रिकेटर, ये सारों का इल्म है हमारे नौजवान को, मगर जिसने हम पे एहसान किया है उसके बारे में आज नौजवान को इल्म नहीं है। कितने नौजवान हैं? अल्लाह के रसूल के नाम क्या जी है? मोहम्मद। दूसरा नाम क्या जी है? नहीं मालूम। नाम तक नहीं जानता हमारा मुसलमान। अल्लाह के रसूल के इतने एहसान आते हैं, इसकी सारी जिंदगी में एक मर्तबा अल्लाह के रसूल की तारीख पढ़ने का, इसे सीयर पढ़ने का इसे मौका नहीं मिलता। इतना टाइम नहीं है इसके पास, न बाप के पास टाइम है। भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, दुनिया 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 दुनिया, सुबह में दुनिया, दोपहर में दुनिया, शाम में दुनिया, खाते वक्त दुनिया, सोते वक्त दुनिया, नमाज में दुनिया, सजदों में दुनिया। डॉक्टर इकबाल ने सही कहा, तू जो सर ब सजदा हुआ कभी, तो जमीन से आने लगी सदा। जी सर जब सजदे में गया, तू जो सर ब सजदा हुआ कभी, तो जमीन से आने लगी सदा। सुभान अल्लाह, तेरा दिल तो है सनम माशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में? इधर उधर तू घूम रहा है, चार रकत तीन रकत हो गई तो तुझे पता ही नहीं चलता, चार पांच हो गई तो तुझे पता ही नहीं चलता। जी ऐसी नमाजें यहां भी हमारी दुनिया है। सुभान अल्लाह, अल्लाह हमें इस दुनिया के पीछे भागने से अल्लाह हमें मना करे, अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए, असल हम दीन को बनाए, असल हम दीन को बनाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहसान है, अल्लाह वो एहसान याद रखकर आपका हक अल्लाह हमें अदा करने की तौफीक अता फरमाए। मेरा ये जो लफ्ज है ना, इसे गौर से जहन में बिठाओ, ठीक है? अल्लाह के रसूल का एहसान याद करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हक मेरे और आपके ऊपर है, अल्लाह वो हक हमें अदा करने की तौफीक अता फरमाए। और उस हक में से एक हक ये है कि जब भी नबी की बात आ जाती है तो किसी और की बात अल्लाह के रसूल की बात के ऊपर ना रखा जाए। यह हक है अल्लाह के रसूल, यह हक है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जब नबी का नाम आए तो दरूद पढ़ा जाए। यह हक है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, अगर नबी पे कोई इल्जाम लगाए, नबी पे कोई उंगली उठाए, तो अच्छे तरीके से इल्मी तौर पर, अखलाकी तौर पर नबी की तरफ से दिफा किया जाए। यह नबी का हक है उम्मती पर। सुभान अल्लाह, अबू दजानत रजी अल्लाह अन जंगे ओहद में ऐसे ढांप लिए थे नबी को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बीच में ले लिए पेट के पास। कभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झांक कर उठकर देखना चाहते थे कि जंग का माहौल कैसा है। अबू दजाना दरख्वास्त करते, अल्लाह के रसूल बैठ जाइए, कहीं कोई तीर आप पर ना लग जाए। जबकि इनकी खुद की हालत यह थी, सारी पीठ, सारी राने, सारा जिस्म तीर से लहूलहान था, और वो मर भी गए उसी हालत में। नबी पे जब आंच आई तो सहाबा ने ढांप लिया, सहाबा ने ढांप लिया, आप पर कोई तीर ना लगे, आप पर कोई जख्म ना लगे। आज कोई भी आयरा गैरा मेरे रसूल के बारे में खड़े होकर कहने लगता है, और ये नौजवान के पास इतना इल्म नहीं है कि उसे सही से जवाब दे सके। जी हां, समझ रहे हैं मेरी बात? ये खुद नहीं जानता है रसूल कौन है, ये क्या जाकर खाक नबी की तरफ से दिफा करेगा? मुसलमान खुद नहीं जानता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत क्या है। एक लाख लोग अगर मुसलमान हुए हैं, यूट्यूब में देखने वालों, जी गूगल सर्च करने वालों और फेसबुक में लगे रहने वालों, देखो जिन लोगों ने कलीमा पढ़ा है आज भी पढ़ रहे हैं। कब? आज भी पढ़ रहे हैं। इतना सताए जाने के बावजूद भी वो सबरीमला नाम की औरत, जो केरला क्या तमिलनाडु की औरत है, इस जमाने में भी सारी दुनिया की परवाह किए बगैर उसे जब हक नजर आया उसने कलीमा कबूल कर लिया, और हरम में जाकर, मक्के में जाकर वो ऐलान कर रही है, मैंने पढ़ लिया है कलीमा, जिसे जो करना है कर लो। आज की बात बता रहा हूं। एक लाख लोग अगर मुसलमान हुए हैं, सबका इंटरव्यू ले लो, वो यही कहेंगे हमें पता ही नहीं था कुरान क्या था, जब पता चला तो हम मुसलमान हो गए। हमें पता नहीं था कि मोहम्मद क्या है, हमें गलत मैसेज दिया गया था, जब मालूम हुआ कि मोहम्मद क्या है तो हम कलीमा पढ़ लिए। अल्लाहु अकबर। जी ये इनका हमारे ऊपर एहसान है। कभी इंशाल्लाह इसी मौजू पर जुमा का खुतबा हम देंगे, अभी हमारे पास कुछ और बात है जो मुझे कहनी है इंशाअल्लाह ताला। वालिदैन का हमारे ऊपर एहसान है, एक ही लफ्ज वालिदैन के बारे में कहूंगा। इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हुमा, गौर से सुनो नौजवानों, इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हुमा मताफ में बैठे हैं। मताफ जहां तवाफ होता है उसे मताफ कहते हैं, जहां तवाफ होता है खाने काबा का, वो जो सफेद सफेद मार्बल डाले हुए हैं उसे मताफ कहते हैं। मताफ में बैठे हुए थे इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हुमा। एक शख्स आया इब्ने उमर के पास,
رضی اللہ عنہ کہا میں میری ماں کو اپنے اوپر لے کر سفر میں آیا ہوں, اٹھا کر لایا ہوں. کیسے؟ اٹھا کے لے کر آیا ہوں میں, اور میں نے یہاں اپنے اوپر اٹھا کر اسے طواف کروایا ہے, سات چکر لگوائے ہیں, میں نے بڑی محنت کی ہے. کیا میں نے میری ماں کا حق ادا کر دیا, اس کے احسان کا حق ادا کر دیا؟ سبحان اللہ. ابن عمر رضی اللہ عنہما کا جواب ہے, ابن عمر نے بڑا اچھا جواب دیا, لا لا نہیں, ایک چیخ زچکی کے وقت میں ایک جو درد ہوا تھا تیری ماں کو, تو جب پیدا ہوا تھا جو درد ماں نے سہا ہے, ایک بار جو درد ہوا تھا, ساری زندگی کی تیری خدمت بھی وہ ایک درد کا مقابلہ نہیں کر سکتی. یاد رکھو, جی ہاں, آئینڈ کے بات کرتے ہو, سینہ تان کے بات کرتے ہو, دنیا میں ہر چیز کے لیے تمہارے پاس پیسہ ہے, والدین کی خدمت کے لیے نہیں ہے, ماں باپ کی دوائی کے لیے نہیں ہے, والدین کو دیکھنے کے لیے پیسہ نہیں ہے. قرآن میں رب کہتا ہے والدین کے ساتھ انہوں نے تم پہ احسان کیا, تم ان پر احسان کرو. یہ موضوع ماں کا نہیں ہے, اسی ممبر پر کھڑے ہو کر ماں کا مقام, اس کے بعد باپ کا مقام, اور آج انشاءاللہ تبارک و تعالی ایک اور احسان, استاد کا مقام مجھے بتانا ہے. کس کا جی؟ ٹیچر کا مقام ہماری زندگی میں کیا ہے؟ جن لوگوں نے ہمارے اوپر احسان کیا ہے ان میں سے ایک نام آتا ہے جن کا احسان ہم کبھی ادا نہیں کر سکتے, اس میں سے ایک ہمارے استاذ ہیں. کون ہیں؟ کون ہیں بھائی؟ ہمارے ٹیچر ہیں, ہمارے استاذ ہیں. یہ اور بات ہے, آج علم تجارت بن گئی ہے, لوگ ریکارڈ کرتے ہیں جمعہ کے خطبے بھی. یہ اور بات ہے, آج علم تجارت بن گئی ہے, اور آج بہت سارے لوگ, سارے نہیں ہیں, اللہ کے نیک بندے بھی ہیں, بہت سارے لوگ انگریزی زبان کا یہ لفظ استعمال کرتے ہیں, اسکول بزنس. کیا لفظ ہے؟ اسکول بزنس, ہاسپٹل بزنس, ہر چیز تجارت ہے آج. یہ اور بات ہے, لوگ ہر چیز کو تولا کرتے ہیں پیسوں کے اندر. جی ہاں, یہ اور بات ہے کہ استاذ کا وہ مقام نہیں رہا ہے جو مقام قرآن نے بتایا, جو مقام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. استاذ کو لوگ آڑے ناموں سے پکارتے ہیں, میں نے سنا ہے. میتھس کا استاد, اسے ایک الگ نام ہے, سائنس کا استاد, اسے ایک الگ نام ہے, پتہ نہیں ہسٹری کا استاد, اسے ایک الگ نام ہے. الگ الگ آڑے ناموں سے لوگ پکارا کرتے ہیں, یہ اور بات ہے, مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ عز و جل نے اس دنیا میں ٹیچر بنا کر ہی بھیجا ہے. سبحان اللہ. جتنے بھی ٹیچر ہیں, کوئی بھی اس کے ہو, پہلے نمبر پر تو قرآن اور حدیث پڑھانے والے, نمبر ون, جنہوں نے تمہیں سورہ فاتحہ سکھائی ہے, جنہوں نے تمہیں سکھایا ہے الحمدللہ رب العالمین میں ہا حلق سے نکالتے ہیں, ہا یہاں سے نہیں نکالتے ہیں, جنہوں نے تمہاری نماز کو صحیح کیا ہے, تمہارے رکوع کو صحیح کیا, تمہارے سجدوں کو صحیح کیا, جو تمہارے حج کو صحیح کرتے ہیں, جو سب سے پہلے نمبر پر وہ استاد آتا ہے جو تمہاری آخرت کو صحیح کر رہا ہے. اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, تم ساری دنیا بیچ کر بھی اس استاد کا حق تم ادا نہیں کر پاؤ گے, یہ ذہن میں رکھ لو. اور یہاں ایک بات میں آپ سے کہوں گا انشاءاللہ تعالی, باپ یہ کام کر سکتا ہے, کریں گے انشاءاللہ, ماں یہ کام کر سکتی ہے انشاءاللہ. سورہ فاتحہ تو سب کو یاد ہے, سورہ فاتحہ تو سب کو یاد ہے, یاد ہے نہیں بھائی, اس کے لیے کسی مدرسے سے فارغ ہونے کی تھوڑی نہ ضرورت ہے, سب کو یاد ہے. آپ خود اپنی فاتحہ اچھی کیجئے, تجوید سے فاتحہ سیکھ لیجئے, اور جو تمہارے گھر کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں آپ سورہ فاتحہ کے ان کے استاد بن جائیے, آپ کو وہ فائدہ ہوگا انشاءاللہ, آپ بتائیں گے انشاءاللہ. یہ تو آپ سب کر سکتے ہیں, اس کے لیے کوئی بڑے عالم کی ضرورت نہیں ہے. سورہ فاتحہ باپ کوشش کرے کہ میں خود میرے بیٹے کو انشاءاللہ سورہ فاتحہ پڑھاؤں, میں خود انشاءاللہ میرے بچے کو چھوٹی چھوٹی سورتیں میں خود سیکھوں اور میں استاد بنوں, بڑا اجر ہے اس کا, بڑا اجر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سب سے پہلے قرآن مجید کی آیتیں ہیں, میں اللہ سے بھیک مانگتا ہوں, اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو ہمارے اساتذہ کا احترام کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے, اللہ ان کا حق ادا کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کا ایک لفظ میں نے گزشتہ جمعہ کہا, کہا کہ اس جمعہ مجھے استاد پر ہی پورا خطبہ دینا ہے انشاءاللہ. آج یاد دلاؤں گا حضرت علی کا ایک اور لفظ رضی اللہ عنہ,
حضرت علی کہتے تھے من ادبنی فقد عبدنی, اردو میں میں اگر اس کا معنی کہوں, جس نے مجھے ایک حرف بھی سکھایا ہے اس نے مجھے غلام بنا لیا. جس نے مجھے ایک حرف بھی سکھایا ہے, الف با تا, ایک حرف بھی جس نے مجھے سکھایا ہے اس نے مجھے غلام بنا لیا ہے. یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے. کتنے لوگ ہیں سبحان اللہ, کتنے آپ جہاں بھی پہنچ جائیں, مگر پہلی سیڑھی کو اللہ کے لیے مت بھولیے. پہلی سیڑھی جس پر آپ نے قدم رکھ کر علم حاصل کیا ہے, کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو استاد بنا کر, ٹیچر بنا کر, جتنے بھی ٹیچر ہیں خوش ہو جاؤ, آپ وہی کام کر رہے ہیں جو اللہ کے رسول کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. جی ہاں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں, یہ حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے, بعثت معلما, اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے معلم بنا کر بھیجا ہے. سبحان اللہ, اللہ نے مجھے استاد بنا کر بھیجا ہے. ایک اور حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی, اسے ذہن میں رکھ لو, بڑا کام آئے گی یہ حدیث. ہو سکے تو میں ہمیشہ کہتا ہوں, جمعہ کے خطبے کے بعد ایک 200 پیج کی کاپیاں رکھو. میں آپ سے کیا کہوں, بڑے بزرگوں سے, میرے نوجوان بچوں تم سے میں کہتا ہوں, جمعہ اس کاپی کا نام رکھو, کاپی کا نام ہی جمعہ رکھو. آج آپ نے کیا سنا ہے سبحان اللہ, جانے کے بعد 10 منٹ نکالو, کاپی اٹھاؤ, اس کے اندر لکھو آج کے جمعہ میں یہ موضوع رہا ہے, اور یہ قرآن کی آیتیں اور یہ حدیثیں مجھے الحمدللہ ملی ہیں. یہ ایک مہینے میں کم سے کم 4 جمعہ ہوتے ہیں, کبھی کبھی 5 بھی آ جاتے ہیں, اور 4 کو اگر آپ 12 سے ملٹی پلے کریں تو 40 × 8 جمعہ, تقریباً 50 جمعہ یہ ایک سال میں اللہ کے فضل و کرم سے آتے ہیں. آپ کے پاس 50 چیزیں یہ ایک سال کے اندر آ جائیں گی, اگر آپ نے 5 سال اس پر عمل کیا 250 چیزیں آپ کے پاس آ جائیں گی. علم سیکھنے کا ایک ذریعہ بتا رہا ہوں. انشاءاللہ کہاں ٹائم ہے ہمارے پاس, 5 منٹ لیٹ ہو گیا تو سب سے پہلے ایسا گھورتے ہیں, بریانی کو چھوڑ کر مجھے ہی کھا جائیں گے جی, گھر کی بریانی کو چھوڑ کر ہمیں ہی کھا جائیں گے. وقت ذرا آگے پیچھے ہوا, کہاں ٹائم ہے ہمارے پاس. آج کے جمعہ میں کیا کہا گیا ہے, کیا موضوع ہے, یہ سنو, کتنی پیاری حدیث ہے, آپ غور سے دیکھو. انس ابن مالک رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں, کتنی اہمیت ہے اس کے اندر. ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال, بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سبع یجری للعبد اجرہن وہو فی قبرہ بعد موتہ, 7 چیزیں ایسی ہیں اس کا اجر مرنے کے بعد بھی ملتا ہے. 7 چیزیں, اسی کو کہا پورا جمعہ ایک طرف رکھ دو, یہ ایک حدیث نوٹ کر کے رکھ لو جا کر, کم سے کم یہ ایک حدیث. ہاں ہم جمعہ سے لے کر آئے ہیں باہر, اللہ اکبر, آپ جمعہ میں بیٹھے ہیں نا, کچھ لے کے جاؤ یہاں سے, یہاں سے کچھ لے کے جاؤ. اللہ کے رسول کہتے ہیں 7 چیزیں ایسی ہیں آدمی قبر میں جانے کے باوجود اس کا اجر اسے ملتا ہے. اللہ اکبر. جی ہاں, پہلی چیز, نمبر 1, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہلے نمبر پر, 7 میں پہلے نمبر پر, سبحان اللہ, اللہ کے رسول کا یہ لفظ ہے, من علم علما, اللہ اکبر, استاد ہے. پہلے نمبر پہ کون ہے؟ پہلے نمبر پر من علم علما, جس نے کسی کو علم سکھایا, جس نے کسی کو علم سکھایا. من علم, اسی لیے میں کہہ رہا ہوں, آپ خبر میں بھی چلے جاؤ گے, بچے کو اگر سورہ فاتحہ سکھا کے جاؤ گے انشاءاللہ تبارک و تعالی, وہ جتنی نمازیں پڑھے گا آپ کی خبر میں وہ اجر آتا رہے گا, انشاءاللہ اجر آتا رہے گا. بڑا آسان کام ہے, بڑا آسان کام ہے. پہلے نمبر پر, 7 میں, مسجد بعد میں آ رہی ہے, مدرسہ بعد میں آ رہا ہے, نہر بعد میں آ رہی ہے, کنواں بعد میں آ رہا ہے, ساری چیزیں بعد میں آ رہی ہیں, پہلے نمبر پر علم آ رہا. میرے بھائی, استاد کا کتنا بڑا مقام, کتنا بڑا مقام. ایک اور حدیث آپ کے سامنے استاد کی اہمیت کے تعلق سے, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے, کہہ دوں, بعد میں 1-2-3 مثالیں کہوں شاید جمعہ کا وقت میرا ہو جائے گا, آپ حیران ہو جائیں گے. آپ نے حدیث تو سنا ہوگا, مگر میں ذرا جھنجھوڑ جھنجھوڑ کے کہتا ہوں, سنو سنو بول کر سونے والوں کو اٹھا اٹھا کے کہتا ہوں میں, آپ ذرا غور سے اس حدیث کو سنو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, ابو امامہ باہلی رضی اللہ عنہ, راوی حدیث ہیں, غور سے سننا. اور جتنے ٹیچرز ہیں اللہ ان کے اندر اخلاص پیدا فرمائے. اور میری ایک عاجزانہ درخواست ہے آپ بھائیوں سے, پوری چیزیں کلاس میں سکھا دیجئے, ٹیوشن کے لیے کچھ الگ مت رکھیے. جی ہاں, پوری چیزیں کلاس میں پڑھا دیجئے, الگ سے ٹیوشن کے لیے مت رکھیے, اس کو بزنس مت بنائیے, اس کو خدمت بنائیے.
अगर कोई भी इंसान आप इस मजलिस के अंदर जो बेहतरीन मैथमेटिक पढ़ने वाला है, मैं उससे गुजारिश करता हूं इस मिंबरे रसूल से खड़े होकर उम्मत के चार बच्चों को तुम्हारा इल्म सिखा के मरो। सिर्फ कमाई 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 नहीं, परेशान है बच्चा, एसएसएलसी का बच्चा मारा मारा फिर रहा है, प्लस टू का बच्चा मारा मारा फिर रहा है, एक घंटा तीन हफ्ते में तीन दिन, कोई चार दिन निकालो जिसमें ये बच्चों को बुलाओ, तुम आउट ऑफ 100 लिए हो। जब भी बात आती है सीना छोड़ा करके बोलता है, मालूम है मेरे नंबर क्या थे, मैं क्या लिया हूं, ऐसा बात करते हो ना, मैं आउट ऑफ 100 को 100 लिया हूं। चार बच्चों को पढ़ा के जाओ जो साइंस में अच्छा है, जी हां दुनिया कमाओ तुम्हारी दुनिया, मगर कम से कम उम्मत के बच्चों को अल्लाह के खातिर फायदा पहुंचाओ। मेरे भाई ये हदीस सुन लो, अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। जी हां इस मौके पर मैं ये भी कहूंगा इंशाल्लाह, जो भी हमारे बच्चे एसएसएलसी में बेहतरीन रिजल्ट लेकर आए हैं, मैं अल्लाह से दुआ करता हूं अल्लाह ये उनकी पहली सीढ़ी बनाए, अल्लाह ये उनकी आखिरी सीढ़ी ना बनाए। ये तालीम का आगाज हो, हमारे बच्चे यहां से पढ़ना शुरू करें, आला से आला तालीम हासिल करें, बेहतर से बेहतर तालीम हासिल करें, हर की पोजीशन पर अल्लाह हमारे बच्चों को पहुंचाए, बेहतरीन पढ़ें। इस उम्मत की पहली आयत इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक है, अल्लाह हमें एजुकेटेड उम्मत बनाए, पढ़ी लिखी कौम अल्लाह हमें बनाए, यह मैं अल्लाह से दुआ करता हूं। और साथ में दुनिया के साथ साथ अल्लाह हमारे बच्चों को दीन की तालीम भी अता फरमाए, दोनों में अल्लाह ताला हमारे बच्चों को माहिर बनाए। यह हदीस सुन ले, कितनी बड़ी हदीस है, इन अल्लाह व मलाइकतहु, ठंडे दिमाग से सुने हदीस आराम से, बेशक अल्लाह एक पहले नंबर पर, वो मलाइकतहु और फरिश्ते दो हो गए, तीसरा वो अहले समावत पूरे आसमान वाले, अल्लाह हो गया सुभान अल्लाह, फरिश्ते हो गए सारे आसमान वाले, तीन चौथा वल अर्दीन और सारे जमीनों वाले। अल्लाह के पास एक जमीन नहीं है, अल्लाह के पास एक जमीन नहीं है, अल्लाह के तो और भी हैं, सारे आसमान वाले सारी जमीनों वाले कितने हुए, अल्लाह अज़्ज़ वजल फरिश्ते सारे आसमानों वाले और सारी जमीनों वाले, हत्तन नमले तो फी जोहरीहा, यहां तक के चूंटी अपनी बिल में, क्या लफ्ज है नबी का, अल्लाह अकबर, यहां तक के चूंटी अपने बिल के अंदर, वह हत्तल हूत यहां तक के मछली पानी के अंदर। जी हां अल्लाह अज़्ज़ वजल पूरे आसमान के फरिश्ते सारी जमीन की मखलूक सुभान अल्लाह यहां तक के चूंटी अपने बिल के अंदर और मछली पानी के अंदर, लयुसल्लूना अला मुअल्लिमिन नास अलखैर रवाहु तिर्मिजी व सहहहु अलबानी, सुभान अल्लाह। सब मिलकर अल्लाह ताला तो रहम बरसाता है, उसके बाद जिनका भी तर्जमा करेंगे सारी कायनात मिलकर टीचर के लिए दुआ करती है, अल्लाहु अकबर, जो लोगों को खैर सिखाता है, मुअल्लिमिन नास अलखैर, लोगों को जो सिखाता है अच्छी बातें सिखाता है, उसके लिए पूरी कायनात दुआ करती है। सुभान अल्लाह, तुम्हारी तनख्वाह हो सकती है 10,000 हो, 15,000 हो, 25,000 हो, डरिए नहीं, तुम्हारे लिए इंशाल्लाह सारी कायनात दुआ कर रही है, तुम बहुत बड़े चीज हो मेरे भाई, बहुत बड़ी तुम्हारी हैसियत अल्लाह उसके रसूल के पास है भाई। अल्हम्दुलिल्लाह, उस्ताद के मकाम के बारे में मैंने दो हदीसें, मैंने सात चीजें नहीं कही, मैंने सिर्फ एक चीज कही है उस हदीस के अंदर, क्योंकि जुमा का वक्त मुख्तसर होता है और हमें इल्म पर और उस्ताद पर बात हमें इंशाल्लाह खत्म करनी है, इसलिए उस्ताद का बड़ा गहरा ताल्लुक, मैंने गुज़िश्ता जुमा भी कहा, आज भी मैं कह रहा हूं अल्हम्दुलिल्लाह, उस्ताद की इज्जत करना, उसका एहतराम करना, उसके पीठ पीछे अच्छे नामों से उसे याद करना, उसके पीठ पीछे उसे दुआएं देना हर तालिबे इल्म पर फर्ज है मेरे भाई, मैंने गुज़िश्ता जुमा कहा है सुभान अल्लाह। जी आज भी मैं तुम्हारे सामने कहता हूं, जी हजरत इमाम शाफिई रहिमहुल्ला के बारे में इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहिमहुल्ला कहते हैं, मैंने जो इल्म हासिल किया है, सुनो गौर से, इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहिमहुल्ला उस्ताद हैं इमाम बुखारी के, इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहिमहुल्ला उस्ताद हैं इमाम बुखारी के, और इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहिमहुल्ला के उस्ताद हैं इमाम शाफिई रहिमहुल्ला, इमाम शाफिई के उस्ताद हैं इमाम मालिक रहिमहुल्ला, इनका नाम लेते हुए जरा एहतराम से लीजिए, ये उस्ताद हैं, एक दूसरे से इल्म सीखकर वो इल्म हमारे तक पहुंचा है सुभान अल्लाह। इमाम अहमद इब्न हम्बल रहिमहुल्ला कहते हैं, जब से मैंने इमाम शाफिई से पढ़ा है मेरी कोई नमाज ऐसी नहीं है
जिसमें मैं मेरे उस्ताद को दुआ नहीं देता। अल्लाहु अकबर। जब से मैंने इमाम शाफी से पढ़ा है, सुनो जी, उस्ताद पलट जाए तो पीछे से इंक फेंक देना और समझ जाना कि मैंने पहाड़, बहुत बड़ा पहाड़ उठा लिया है, बड़ा कारनामा कर लिया है। चार बच्चे पीछे से हंस लें तो बच्चा यह समझ जाता है कि मैंने बड़ा कारनामा आज कर लिया है, यह दुनिया ने देखा है। चालाक से चालाक बच्चे जो असातिजा को सताए हैं, आज किसी हाल में भी नहीं है, वो किसी हाल में नहीं है। जिसने उस्ताद की दुआ ली है, आज अल्लाह ने उसे बहुत ऊंचा बनाया है, बहुत ऊंचा बनाया है। एक बादशाह गुजरा है, जो भी हज पर जाने वाले लोग इंशाल्लाह जाके देखे जो मैं कह रहा हूं, उसकी बीवी ने हज में आने के बाद देखा मीना के अंदर पानी पीने की तकलीफ है, तो उसने एक नहर जारी की। आज भी वो नहर के खंडरात मौजूद हैं, नहरे जुबैदा। जब भी आप जाते मक्के को, लोग आपको दिखाते हैं, ये देखो ये नहरे जुबैदा है। उनके शौहर का नाम है हारून रशीद, मुसलमानों के खलीफा गुजरे, बहुत बड़े बादशाह। आसमान की तरफ देखते अबर को और अबर से ये कहते हैं, तू जहां चाहे बरस जा, उस जमीन का टैक्स मेरे पास ही आएगा। इतनी लंबी हुकूमत अल्लाह ने इन्हें अता फरमाई। इनके दो बेटे गुजरे हैं, मामून और अमीन, अमीन और मामून। इनके उस्ताद का नाम है इमाम कसई रहमतुल्लाह। जी हां, दोनों को पढ़ने के लिए उनके पास छोड़ा हारून रशीद ने। वक्त का खलीफा है, वक्त का बादशाह है। एक मर्तबा उस्ताद खड़े हुए, हमारे पास नहीं है ये अदब, दोनों बच्चे भागे, अमीन भी भागे, मामून भी भागे। क्या करने के लिए भागे मालूम है? जूता उठाकर रखने के लिए। हंस रहे आले हदीस, हंसेंगे हमारे भाई, ये है क्या हदीसों में सब? जी ये भी है हदीस में, ये भी है हदीसों में। जूता उठा के रखने के लिए भागे। मैं गवाह हूं, मेरे उस्ताद 15 दिन पहले इंतकाल हुए हैं, रहिमहुल्ला। अल्लाह तबारक व ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। शेख हफीजुर रहमान साहेब आदमी उमरी मदनी हफीजहुल्ला, शेख अल्बानी, शेख बिन बाज, शेख शनकीदी, सबके बाकायदा शागिर्द, बेकायदा नहीं। कुछ लोग किसी दर्स में बैठ गए शागिर्द बन गए, ऐसे नहीं। 5 साल लगातार क्लास में बैठकर जिन्होंने पढ़ा है, सामने आमने सामने बैठकर जिन्होंने पढ़ा है, दुनिया के बेहतरीन उलमा के पास जिन्होंने पढ़ा है, उनका इंतकाल हो गया है। इस मिंबर पर जो लोग तकरीरें कर रहे हैं ना, उन्होंने ही इन बच्चों को सिखाया है। मैं जो ये जुमा का खुतबा दे रहा हूं, उसका अजर उनको भी जा रहा है। उनसे, उनको देखकर, उनसे सीखकर मैंने सीखा है, अब्दुल अजीम साहब ने सीखा है, अब्दुल हसीब साहब ने सीखा है, तारिक साहब ने सीखा है, आपको नूरुल हसन साहब से लेकर, शेख अहमदुल्ला साहब से लेकर, जितने भी उलमा हैं आप जिनको जानते हैं, उमरी मदनी, सारों के तकरीबन वो उस्ताद हैं। जी हां, बड़े उस्ताद। अल्लाह ने मेरे साथ उनको उमरा कराया। मदीना मुनव्वरा में इस वक्त बड़े उलमा में एक आलिम है, अब्दुल रज्जाक अल बदर हफिजहुल्ला, बहुत बड़े आलिम। उन्होंने सुबह में नाश्ते की दावत दी हमको, अल फुतूर। आप हमारे घर में नाश्ते को आइए, हमारे उस्ताद को, हम भी उनके साथ साथ। नाश्ता जैसे हो गया, अब्दुल रज्जाक अल बदर हफिजहुल्ला दौड़ दौड़ कर आए, शेख के जूते उठाए, हफीज रहमान साहब के, मेरे उस्ताद के जूते उठाए और भाग भाग कर पिनाए। कहा कि मैं ये इसलिए किया हूं, जो मेरे तलबा मुझे देख रहे हैं वो सीख ले, असातिजा के साथ ऐसे ही एहतराम किया जाता है। वो मदीने के उस्ताद हैं, एक इंडियन, एक हिंदुस्तानी, कभी पढ़े भी नहीं उनके पास, हो कभी इल्म भी नहीं, हां उनके साथ जो पढ़े हैं वो उनके टीचर हैं। अल्लाहु अकबर। सेम क्लास में जो पढ़े हैं वो उनके टीचर हैं। मामून और अमीन सामने दौड़ दौड़ के आए, दोनों झगड़ा कर रहे हैं, मैं दोनों जूते उठाकर इमाम कसई को पहनाऊंगा। अल्लाह हम लोगों में अदब अखलाक पैदा फरमाए, अल्लाह हमारे अंदर असातिजा का एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए। जो उस्ताद से सूरह फातिहा सीखते हो, उनकी गीबत अल्लाह करने से हमें बचाए। जी जिस इमाम के पीछे नमाज पढ़ते हो, उसकी गीबत करने से अल्लाह तबारक व तआला इस कौम को बचाए। अल्लाह इल्म और उलमा का एहतराम अल्लाह हमें करने की तौफीक अता फरमाए। किसी से एक सूरत भी अगर हमने सीखी है, जिंदगी भर उसका एहसान याद रखने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। मेरे भाई, दोनों में झगड़ा हुआ, एक जूता अमीन उठाकर लेकर गए और एक जूता मामून लेकर गए। दोनों ने इमाम कसई रहिमहुल्ला के पैर में जूता पहनाया। यह बात मालूम हुई खलीफा को, हारून रशीद को। हारून रशीद ने उस्ताद को बुलाया, उस्ताद को जरा सा डर हुआ कि क्या कहेगा, यह खलीफा है, वक्त का कुछ भी हुक्म दे सकता है। एक सवाल
हारून रशीद ने कहा इस वक्त इस मजलिस के अंदर सबसे ज्यादा बाइज्जत कौन है, अल्लाह ने ज्यादा इज्जत किसे बख्शी है? उस्ताद इमाम कसई रहमहुल्लाह ने कहा आप हैं, अब खलीफतुल मुस्लिमीन हैं। कहा मैं नहीं हूं, मेरे बच्चे जो आइंदा बादशाह होने वाले हैं वो जिसे जूता पहना रहे हैं वो वक्त के बादशाह से बड़ा है। सुभान अल्लाह, वो वक्त के बादशाह से बड़ा है। मेरे भाई, उस्ताद का एहतराम करें, उनकी इज्जत किया करें। बहुत सारी चीजें हैं, वक्त हमारे पास नहीं है। मैं असातिजा के लिए एक छोटी बात बोलकर इंशाअल्लाह तबारक व तआला मैं आज का ये जुमा का खुतबा दुआओं पर, असातिजा के लिए, वालिदैन के लिए दुआओं पर इंशाअल्लाह ये जुमा का खुतबा मैं खत्म करना मुनासिब समझता हूं। जो भी असातिजा हैं अपने अंदर ऐसे अखलाक पैदा करें आपको देख कर इंशाअल्लाह बच्चा सुधर जाए, आपको देखकर इंशाअल्लाह बच्चा सुधर जाए। एक छोटी मिसाल देकर बात खत्म कर लेता हूं इंशाअल्लाह। इब्ने कसीर रहिमहुल्लाह का नाम सुना है आपने? भाई पूछे तो बोल सकते हैं जी, जज़ाकअल्लाह खैर। इब्ने कसीर रहिमहुल्लाह का नाम सुना है? इब्ने कय्यिम रहिमहुल्लाह का नाम सुना है जी? सुना है। सुभान अल्लाह, ये दोनों के उस्ताद एक ही हैं, दोनों के टीचर एक हैं। इब्ने तैमिया कौन कौन है? उस्ताद अगर इब्ने तैमिया जैसा हो तो शागिर्द इब्ने कय्यिम बनेगा इंशाअल्लाह। उस्ताद अगर इब्ने तैमिया जैसा हो, इब्ने कय्यिम रहिमहुल्लाह कहते हैं कभी भी जब मैं मुझे लगता कि मैं नमाजों में जरा सुस्त हो रहा हूं, इबादतों में जरा दिल नहीं लगता है, अगर यह कैफियत मेरे ऊपर आ जाती तो मैं कुछ दिन जाकर मेरे उस्ताद इब्ने तैमिया रहिमहुल्लाह के साथ रह जाता, मेरा ईमान बूस्ट हो जाता, अल्लाह अकबर, मेरा ईमान चार्ज हो जाता, मेरे अंदर तकवा बढ़ जाता, उसके बाद फिर मैं वापस आता। ऐसे असातिजा अल्लाह ताला मुझे और जितने भी लोग उलमा हैं अल्लाह ऐसे बनाए। अल्लाह से दुआ है अल्लाह अज़्ज़ा वजल जिन लोगों ने भी एहसान किया है अल्लाह एहसान का बदला एहसान की शक्ल में अल्लाह हमें देने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारे वालिदैन की मगफिरत फरमाए, अल्लाह हमारे वालिदैन की मगफिरत फरमाए, अल्लाह उन पर रहम फरमाए, अल्लाह ऊंचे दर्जात उनको अता फरमाए, अल्लाह जन्नत की खिड़की हमारे मरहूमीन के लिए खोल दे। इस मस्जिद के अंदर जहां भी मैं जुमा का खुतबा देता हूं जो भी मरहूमीन दो तीन सालों के अंदर हुए हैं अल्लाह सब पे रहम फरमाए, अल्लाह सबकी बशरी लग्जिशों को अल्लाह माफ फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमारे असातिजा पे रहम फरमाए, अल्लाह हमारे टीचरों पे रहम फरमाए जिन्होंने हमें पढ़ना सिखाया, हमें लिखना सिखाया, हमें बोलना सिखाया, हमें अखलाक सिखाए, जाहिल इंसान को आलिम बनाया, पत्थर को तराश कर हीरा बनाया। अल्लाह तबारक व तआला ऐसे असातिजा को आला इल्लीगीन में अल्लाह मकाम अता फरमाए, अल्लाह जन्नत की खिड़की ऐसे असातिजा के लिए खोल दे। अल्लाह इंसान होने के नाते अगर उनसे गलतियां हुई हैं अल्लाह उनकी गलतियों को माफ फरमाए, उनके बाद अल्लाह तबारक व तआला उनके खानदान की रखवाली फरमाए, उनके बच्चों को अल्लाह सब्र जमील अता फरमाए। अल्लाह जो भी मजबूर हैं अल्लाह हर मजबूर की मजबूरी दूर फरमाए, जो भी परेशान हाल हैं अल्लाह हर परेशान हाल इंसान की परेशानियों को अल्लाह दूर फरमाए, जो भी कर्ज में डूबे हुए हैं सर से पैर तक कर्ज में डूबे हुए हैं, दुआ करो मेरे भाइयों तुम्हारे मेरे लिए बात बड़ी है अल्लाह के लिए बड़ी नहीं है। 10 करोड़ तुम्हारे लिए बड़े हो सकते हैं अल्लाह के लिए बड़े नहीं हैं, करोड़ों का भी कर्ज है अल्लाह से दुआ करो अल्लाह जिसके सर पर भी कर्ज का बोझ है अल्लाह उसे इतनी दौलत दे इतनी ताकत दे कि वो अपने सर से कर्ज के बोझ को दूर कर सके। और अगर कर्ज के बोझ को दूर करना है ये दुआ कसरत से पढ़ते रहो सुभान अल्लाह। अल्लाहुम्मा अक्फिनी बिहलालिक अन हरामिक व अग्निनी बिफदलिक अम्मन सिवाक, नबी का ये वादा है सुभान अल्लाह। पहाड़ के बराबर भी अगर कर्ज है ये दुआ कसरत से पढ़ते रहो अल्लाह कर्ज को दूर फरमा देगा। जो मकरूज है अल्लाह उनके सर से कर्ज को दूर फरमाए, जो जिम्मेदारी जिनके ऊपर है अल्लाह इतनी ताकत अता फरमाए। बच्चियों की जिम्मेदारी है, बच्चों की जिम्मेदारी है, बहनों की जिम्मेदारी है, खानदान वालों की जिम्मेदारी है, अल्लाह इतनी ताकत अता फरमाए कि हम सही ढंग से अपनी जिम्मेदारी को निभा सकें। सही ढंग से अल्लाह हमें जिम्मेदारी निभाने की तौफीक अता फरमाए। जो भी मेरा भाई बीमार है अलग से मुझे आप देने की चीटी जरूरत नहीं है इंशाअल्लाह, जो भी बीमार है अल्लाह सबको शिफाए आजिला कामिल अता फरमाए, सबको शिफाए आजिला कामिल अता फरमाए, सबको अल्लाह शिफाए आजिला कामिल अता फरमाए। बात खत्म करने से पहले पहले जहन में बात रह जाएगी अगर मैं ना कहूं मेरे भाई, बीमारियों को दूर करने का एक बेहतरीन तरीका नबी ने कहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वो है सदका। कौन सा तरीका है? अल्लाह के रास्ते में आप सदका दीजिए, नबी कहते बड़ी बड़ी बीमारियां दूर हो जाएंगी। जिसे कैंसर अभी अभी आया है आप उसे मशवरा दीजिए, मैं मिंबर से कह रहा हूं, आप उसे मशवरा दीजिए
سبحان اللہ اللہ کے راستے میں صدقہ کر ڈاکٹر کے پاس اس کا علاج نہیں ہے اللہ کے پاس علاج ہے اللہ کے پاس اس کا علاج ہے صدقہ کر اللہ کے راستے میں دے یہ علاج ہے بیماریوں کا داو مرضاکم بالصدقات اپنے بیماریوں کا علاج کرو صدقات کے ذریعے سے سبحان اللہ میرے بھائیوں اللہ کے راستے میں الحمدللہ جب بھی آپ کے سامنے کہا گیا ہے آپ نے اللہ کے گھروں کو دل کھول کر دیا ہے الحمدللہ اللہ آپ کے دینے کو قبول فرمائے دنیا اور آخرت میں اللہ آپ کو اس کا بدلہ عطا فرمائے آپ کے گھر کی پریشانیوں کو اس کے عوض میں اللہ دور فرمائے آپ کی بیماریوں کو اللہ اس کے عوض میں دور فرمائے آج بھی اللہ کے ایک گھر کے لیے اللہ کے ایک گھر میں کچھ لوگ آئے ہوئے ہیں جی ہاں اللہ کا ایک گھر تعمیر ہو رہا ہے اللہ کے فضل و کرم سے جی عمر باغ آپ جانتے ہیں پہلے سے ایک مسجد موجود ہے توحید مسجد توحید کے نام سے ماشاءاللہ لوگوں نے بڑی محنت کی ہے اللہ تعالیٰ میرے بھائیوں کو دنیا اور آخرت میں اس کا بدلہ عطا فرمائے حقیقت میں پتھر کو پھوڑ کر اس جگہ یہ مسجد بنا رہے ہیں صحیح معنی میں پتھر کو پھوڑ کر وہاں مسجد بنا رہے ہیں تین فلور تک کام ہو چکا ہے سارے بھائیوں سے میری عاجزانہ درخواست ہے اللہ کے اس گھر کے لیے اللہ کے گھر میں میں کھڑے ہو کر آپ سے درخواست کر رہا ہوں آگے بڑھ چڑھ کر آپ جو کر سکتے ہیں اللہ کے اس گھر کے لیے کیجئے وہ لوگ آپ کی مسجد میں آئے ہوئے ہیں اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں کہنے سے زیادہ سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی ایسے عمل کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ راضی ہو وہ عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہو اور اس میں اخلاص بھی شامل ہو آمین وصلی اللہ علی النبی الکریم بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ورب حليم